नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार गिरी आप लोगों के समक्ष एक और नई औषधीय प्लांट्स लेके आए हूँ जिसका नाम है हरित मंजरी। ये जो आप प्लांट्स देख रहे हैं ये हरित मंजरी है। इसको कूपी भी बोलते हैं, एक्लाइफा इंडिका भी ये वैज्ञानिक नाम हो गया। ये जो एक्लाइफा इंडिका देख रहे हैं ये आपको होम्योपैथ में भी इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। तो आप लोग होम्योपैथ मेडिसिन में जो मेडिसिन उपयोग किया जाता है उसी का प्लांट्स है। ये आपको हरित मंजरी, कूपी, एक्लाइफा इंडिका, आपको और सारा पौधा दिखा रहे हैं। देखिए, देख रहे हैं ये जो प्लांट्स देख रहे हैं ये आपका एक्लाइफा इंडिका है। देखिए कूपी है, देखिए कूपी की तरह बना हुआ है। देखिए जो भी देखिएगा ये सब जो है कूपी की तरह बना हुआ है, देख रहे हैं। तो ये जो है कूपी की तरह वो दिख रहा है, तो इसको कूपी भी बोलते हैं, हरित मंजरी भी बोलते हैं और एक्लाइफा इंडिका भी बोलते हैं। तो मैं डॉक्टर मनोज कुमार गिरी आप लोग से कहना चाहता हूँ कि मेरे चैनल को आप लोग लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब तथा बेल घंटी को अवश्य बजा दें। मैं ऐसा ही आप लोगों के साथ जो है वीडियो लाता रहूँगा। तो आइए इसके बारे में जानते हैं ये कौन कौन से रोग में काम आता है। जिनको सूखी खांसी हो उसमें जो है आपको ये कूपी जो देख रहे हैं उसमें बढ़िया काम करता है। जिनको बार बार शौच जाना पड़ता हो, आंत में घाव टाइप का हो गया है जिसके चलते पैखाना के रास्ते से खून आ रहा हो, उसमें भी ये हरित मंजरी, कूपी, एक्लाइफा इंडिका बहुत ही कारगर औषधि है, लाभकारी औषधि है। किसी भी तरह का दिन भर में कितना बार लूज मोशन हो रहा हो उसमें जो है ये एक्लाइफा इंडिका बहुत ही कारगर औषधि है। जिनको बार बार उल्टी हो रही है उसमें भी ये हरित मंजरी, कूपी बहुत ही कारगर औषधि है। इसको आप लोग बढ़िया से पहचान लीजिए। देखिए आपको और दिखा दे रहे हैं, देख रहे हैं ये आपको अधिकतर देखने को मिलता है। देखिए कैसे कूपी की तरह दिख रहा है। देखिए देखिए कूपी की तरह दिख रहा है। देखिए कैसे कूपी की तरह दिख रहा है। तो इसको कूपी, हरित मंजरी, एक्लाइफा इंडिका के नाम से जाना जाता है। ये ट्यूबरकुलोसिस में भी जो है बहुत बढ़िया काम करता है। जिनको सूखी खांसी हो उसमें भी जो है बहुत ही कारगर औषधि है। ये सब जो है हरित मंजरी है। आपको और सारा दिखा दे रहे हैं। देखिए ये जो है देखिए कैसे दिख रहा है, देख रहे हैं कूपी की तरह दिख रहा है ना। तो इसको बढ़िया से जान लीजिए, पहचान लीजिए, इसका प्रयोग कीजिए। इसका अर्क जो अगर आपके पास इसका बना लेते हैं तो 10 से 15 बूंद अर्क आधा कप पानी में इसको सुबह शाम जो है सुसुम पानी से सेवन करें तो आपका कितना हो पुराना से पुराना खांसी हो, आपको आंत से संबंधित किसी प्रकार का घाव हो जिसके चलते पैखाने के रास्ते से खून आ रहा हो, या खांसी के सुबह खांसते समय भी खून आ रहा हो, तो उसमें भी ये जो है बहुत ही कारगर औषधि है, रामबाण औषधि है। जिनको उल्टी हो रही है, वोमिटिंग हो रही है, उसमें भी ये जो कूपी देख रहे हैं, हरित मंजरी देख रहे हैं, एक्लाइफा इंडिका देख रहे हैं, ये बहुत ही रामबाण औषधि है, कारगर औषधि है। तो इसको आप बढ़िया से जान लीजिए, पहचान लीजिए और इसका प्रयोग आप लोग कीजिए। अगर 10 से 15 बूंद जो है सुसुम पानी में, आधा कप सुसुम पानी में इसको सुबह शाम जो है खाना खाने के बाद से इसका सेवन करें तो बहुत ही लाभकारी औषधि है, कारगर औषधि है। इसको 1 माह तक सेवन करेंगे तो बार बार जो शौच जा रहे हैं, बार बार उल्टी हो रही है, पुरानी से पुरानी खांसी है, उसमें भी है 1 माह के अंदर जो है 100 में 100% जो है आप सही हो जाइएगा। तो इसको आप लोग जानिए, पहचानिए, इसका प्रयोग कीजिए। तो मैं डॉक्टर मनोज कुमार गिरी बस मैं इतना ही करके अपने वाणी को विराम देता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।